यहीं पे खड़े रह के एक वीडियो बनाई थी जिसमें विसल मारता हूँ, और ये देखो आज मुझे इन लोगों ने विसल मारने का मौका ही नहीं दिया। जैसे ही मैं बाइक लेके खड़ा हुआ और ये तुरंत आ गए। चलो आगे दिखाता हूँ। देखना मैं यहाँ पे आ गया हूँ, इनको पता है। और ये देखो भाई साहब आ गए। हाँ चलो इनको दूध पिलाते हैं। ये भी बारी बारी करके पीते हैं। अभी ये पी रहे हैं, फिर ये पिएंगे हैं। अब आ गई इनकी बारी। आप लोगों को भी कहीं पे भी बेजुबान दिखे तो ज़रूर इनको दूध ज़रूर पिलाएं, कुछ ना कुछ ज़रूर करें। ये बेचारे मांग तो सकते नहीं हैं। अब एक चीज़ और देखना, अभी मैं बाइक पे बैठा हूँ, ठीक है। अब मैं कर रहा हूँ बाइक स्टार्ट और ये जाएंगे मेरे आगे आगे। लो देखो। हाँ हाँ